ओहो देखो, इतने सारे खिलौने। इसका मतलब है आज फिर होगा गाड़ियों का धमाल। चलो दोस्तों, देखते हैं यहाँ पे कौन कौन सी गाड़ियाँ हैं आज। बड़ा ट्रक, ट्रैक्टर, डंपर, ऑटो, जेसीबी, वाह, स्कूटी, डार्ट बाइक, स्पोर्ट्स कार, वाइट स्कूटर, स्कूल बस, ओहो स्पोर्ट्स बाइक भी है ग्रीन कलर की। और ये देखो प्यारा ऑटो और बुलडोजर। यहाँ पे लंबोर्गिनी भी है। वहाँ देखो डमशा बनना, लगता है बहुत ही जोश में आज सारी गाड़ियों का धमाल मचाएंगे। इधर देखो हमारी प्यारी टॉय सरानी, ओहो हो देखो टनल में से आती हुई। चलो ट्राई करो ट्राई करो। ओहो नहीं आ पाओगे इधर से लगता है। वाह आ गए, वेल डन, बहुत बढ़िया, शानदार, अच्छा कमाल किया तुमने। चलो इस गाड़ी के साथ आज क्या करोगे तुम, इन गाड़ियों के साथ बताओ हमें। वाह इस इतने बड़े झूले पे हो तुम लोग गाड़ियों के साथ, लगता है कुछ अच्छा होने वाला। ये देखो टमसा बना बड़ी वाली ट्रक को लेके चले गए। ये क्या नीचे भेज दिया स्लाइडर से, बहुत बढ़िया, शानदार, वाह मजा आ गया। ये देखो टॉय सरानी वाइट स्कूटर लाते हुए, शाबाश। चलो वो गया वाइट स्कूटर भी स्लाइडर से सीधा नीचे। वाह देखो अब नेक्स्ट कौन सा आता है, वो देखो लंबोर्गिनी। हो इस खराब रास्ते से लेके आ गए हैं लंबोर्गिनी को। वाह जरा दिखाओ यहाँ पे, बहुत प्यारी लंबोर्गिनी। वो गई नीचे सीधा, और जाके टक्कर मार दिया वाइट स्कूटर को। चलो चलो लेके आओ सारे खिलौने, हम देखना चाहते हैं क्या क्या है। ये स्पोर्ट्स कार, वाह दोस्तों देखो स्पोर्ट्स कार कितनी प्यारी लग रही है, ग्रीन, हो ऑरेंज इसके टायर हैं। वो गई स्पोर्ट्स कार नीचे सीधी। वाह चमचा बना इस खराब रास्ते से ट्रैक्टर को लेके आते हुए। लगता है ट्रैक्टर फंस गया बीच में, आ गया देखो। वाह कितना अच्छा ट्रैक्टर लग रहा है, देखो दोस्तों, वाह बहुत बढ़िया। चलो ट्रैक्टर को भी नीचे पहुंचाओ। ये तुम कहाँ ऊपर लेके जा रहे हो ट्रैक्टर को, ट्रैक्टर का पूरा ऊपर से गिर गया तो कचुम्बर बन जाएगा, स्लाइडर से नीचे भेजो। हाँ यहाँ से जाने दो स्लाइडर से नीचे बाकी गाड़ियों के पास। दोस्तों वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया, जल्दी लाइक करो, शेयर करो, चैनल को भी सब्सक्राइब करो, जल्दी करो जल्दी करो। ये गया टमचा बना का ट्रैक्टर सीधा नीचे, बहुत बढ़िया। वाह उधर देखो हमारा प्यारा छोटा ऑटो आता हुआ, टैक्सी ऑटो सवारी को लेके आया है। लगता है सवारी को भी सीधा स्लाइडर से नीचे ले जाएगा। ये देखो ऑटो में सवारी गई सीधा नीचे, बहुत बढ़िया। वो देखो हो बड़ा ऑटो भी आ गया पीछे पीछे। ये येलो ग्रीन कलर का बड़ा ऑटो, बहुत ही प्यारा ऑटो है। देखो दोस्तों ये भी अपनी सवारी लेके आ गया, अपनी सवारी को सीधा नीचे लेके जाएगा, संभाल के सवारी कहीं ऑटो से नीचे ना गिर जाए। देखना दोस्तों अभी क्या धमाल मचेगा। ओ नो टमसा बना ने तो पूरा गड़बड़ कर दिया, ऑटो को हवा में उड़ा दिया हेलीकॉप्टर जैसे। लगता है दोनों का एक्सीडेंट हो गया, सवारी का भी और ऑटो चलाने वाले का भी। इधर देखो अब हमारे पास है स्पोर्ट्स बाइक, वाह स्पोर्ट्स बाइक देखो। ओ बहुत ही अच्छी लैंडिंग हुई स्पोर्ट्स बाइक की। तो ये हमारा छोटा ट्रैक्टर आ गया, वाह बहुत बढ़िया, देखो कितना अच्छा ट्रैक्टर है। ये भी जाएगा नीचे स्लाइडर से, वो गया, बहुत बढ़िया। चलो नेक्स्ट और लेके आओ जल्दी, कौन से है तुम्हारे पास खिलौने। वाह ये देखो जेसीबी अपना कमाल दिखाती हुई, बहुत बढ़िया। वाह कितनी अच्छी लग रही है, देखो जेसीबी को भी नीचे जाने दो। वो ओ टमसा बना देखो तीनों डंपर एक साथ लेके आ गए, जाने दो इन डंपर्स को नीचे, मज़ा आएगा। ये ग्रीन ऑरेंज डंपर सबसे पहले है, भेजो इसको नीचे। वाह बहुत बढ़िया, मज़ा आ गया। सेकंड नंबर येलो वाला वो भी आने दो नीचे, छोड़ दो।
वो गया। हो। और ये तीसरा डंपर, इसके टायर कहाँ गए? लगता है पंचर हो गए। टायर पंचर होने के लिए गए हैं, जब तक डंपर को ऐसे ही हमने नीचे भेज दिया। वो आ गई हमारी स्कूटी, डर्ट बाइक, बड़े टायर वाली स्कूटी। देखो दोस्तों, बहुत बढ़िया। वो गई सीधा नीचे। ओ ओ ओ, तमसा बना ये क्या? बहुत जल्दी स्कूल बस वाइट कलर की, और बुलडोजर, बुलडोजर गया सबसे पहले, उसके बाद स्कूल बस। वो भी गई नीचे। सारे खिलौने नीचे एक साथ। और क्या बचा है तुम्हारे पास? लगता है सारी गाड़ियां नीचे भेज दी। ओ ओ ओ लगता है ये दोनों भी नीचे जाएंगे गुफा से। तमशा बना टोइसा के ऊपर ही बैठ गए, दबा दिया उसको। वो गई टोइसा रानी तो नीचे। वाह दोस्तों, मज़ा आ गया इस वीडियो में। आपको भी दोस्तों वीडियो में मज़ा आया हो तो इसको लाइक करो, शेयर करो, और चैनल को भी सब्सक्राइब करो। जल्दी करो, जल्दी करो। और भी वीडियोस देखना, बहुत मज़ा आएगा उनमें। टोइसा और टमसा उन वीडियोस में भी धमाल मचा रहे हैं। चैनल को सब्सक्राइब कर दो ताकि इनके लेटेस्ट वीडियोस आप देख सको। देखो दोस्तों, सारे खिलौनों का यहाँ पे कचुम्बर बन गया। ये देखो, टोइसा रानी दिखा रही है डंपर, स्कूल बस, ऑटो, इन सब का क्या हुआ। टाटा बाय बाय।